ये तो सबको पता है कि एनिमल लवर है अनुष्का शर्मा और बॉलीवुड में एनिमल लवर्स की लिस्ट में शामिल है अनुष्का शर्मा का भी नाम। ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं अनुष्का के एनिमल लव की एक्सक्लूसिव स्टोरी। अपकमिंग फिल्म जब हैरी मेट सेजल की शूटिंग के लिए लिस्बन गई अनुष्का ने इंजर्ड सीगुल की जान बचाई। दरअसल लिस्बन के सी साइड पर एक इंजर्ड सीगुल अनुष्का को दिखा और अनुष्का ने आसपास के लोगों को इंजर्ड सीगुल के बारे में बताया। यही नहीं, अनुष्का ने अपनी टीम को भी इंजर्ड सीगुल का पूरा ध्यान रखने की बात कही। हमेशा से ही एनिमल्स के लिए अनुष्का के दिल में सॉफ्ट कॉर्नर है। एनिमल्स के प्रोटेक्शन और सेफ्टी को लेकर अनुष्का अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर भी पोस्ट करती रहती हैं।